अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। अच्छा जी, आज हम जा रहे हैं, तारिक की बर्थडे है जो कि मैंने ही प्लान की थी। उनको तो अभी पता भी नहीं है कि हम कहाँ जा रहे हैं। और ये है मेरा फ़ाइनल लुक। मैं तैयार हो चुकी हूँ, वो ऑलरेडी तैयार होकर मेरा नीचे वेट कर रहे हैं। मैंने एक रेस्टोरेंट निकाला था जो अभी तक हमने देखा नहीं है, लेकिन आज मैं फ़र्स्ट टाइम जाऊँगी। लेकिन अभी तारिक को पता नहीं है कि हम कहाँ जाने वाले हैं, तो चलते हैं। हेलो तारिक, हैप्पी बर्थडे। कहाँ लेके जा रहे हैं आप हमें डिनर पे? अच्छा, तारिक को पता ही नहीं हम डिनर पे कहाँ जा रहे हैं, लेकिन मैं डिसाइड करूंगी अभी ऑन द स्पॉट कि हम डिनर करने कहाँ जा रहे हैं। ऑल दो कि बर्थडे तारिक की है, लेकिन डिसाइड मैं करूंगी। मेरे मियाँ बहुत मासूम हैं, इन्हें कुछ नहीं पता होता। चलें। स्ट्रैटफोर्ड रोड, BLAC है ये। BLAC, हाँ, यस, BLAC। शोर इतना हो रहा है, किसी चीज़ की आवाज़ नहीं आ रही है फिलहाल। आवाज़ कहाँ से आएगी? कोई बात नहीं। Happy birthday to you. Happy birthday, dear Tariq. Happy birthday to you. Big big. Thank you. Birthday boy. डिनर हम लोगों ने कर लिया है। ब्लैक पे आए थे हम, बहुत एस्थेटिक रेस्टोरेंट था, बड़ा मज़े का था। और सेलिब्रेट भी किए तारिक साहब की बर्थडे। शुक्रिया बेगम साहब। हाँ, कैसा लगा आपको? बहुत अच्छा था माशाल्लाह, थैंक यू। अच्छा, बात ये है कि मैंने वैसे तारिक के लिए कोई गिफ्ट लेना था, लेकिन मेरे पास टाइम नहीं था, तो मैं कोई गिफ्ट नहीं ले सकी थी। तो मैंने सोचा आज डिनर पे मैं तारिक को लेके चलती हूँ। और ये बस ऑलमोस्ट पे करने ही वाले थे कि मैंने लास्ट मिनट पे, इनका कार्ड डिक्लाइन हुआ है, पता नहीं किस वजह से हुआ है, लेकिन वो लकीली इनका कार्ड डिक्लाइन हुआ है और फिर मैंने इनका बिल पे किया है, क्योंकि वो मेरी ही तरफ से आज ये ट्रीट थी। तो अब हम जा रहे हैं घर पे और बच्चे हमारा वेट कर रहे होंगे, क्योंकि ज़ैनब केक लाई हुई थी और वो हम बच्चों के साथ काटेंगे। तो अभी घर चल के देखते हैं कि वो अच्छा जी, अब हम
घर जैसे ही आए तो सोहा हमारा वेट कर रही थी, ये खुद भी गई हुई थी, ठीक है ना, किस सोहा? ये खुद भी गई हुई थी लड़की आया पार्टी आपको? करने, और ये वापस आ गई है। तो उसके बाबा अब इसके साथ केक काटेंगे। तो सोहा बाबा को केक कटवा दे और जल्दी से बता दो सबको सब्सक्राइब कर दे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा, लाइक करें, कमेंट करके बताएं। बहुत दिनों बाद वैसे भी व्लॉग बना रही हूँ। 1 मिनट ब्लो तो करें कैंडल। नहीं बुझ रही। You do it. The last one. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Baba. Happy birthday to you. Thank you. Hip hip. Hooray! यहाँ पे मैं व्लॉग को खत्म करूंगी। फायरवर्क्स पे जा रहे हैं, वो मैं व्लॉग के एंड में डाल दूंगी, तो आप भी इंजॉय कीजिएगा। नेक्स्ट व्लॉग तक के लिए अल्लाह हाफिज।